अल्लाह का शुक्र है जी, असीं 24 वच्छे पाक पतन पाए से, उन्होंने सानू 5 लाख रुपया प्रॉफिट आई से। उस तो बाद 200 वच्छा पा पावन की जगह बनाई है, 75 वच्छे असीं पा दिते, काम शुरू किया। नुकसान इस तरीके होंदा वी जिहड़ा बंदा वंडा पावे ना तूड़ी सट्टी जा, तो वह जिहड़ा 3 महीने तैयार होना वो लै छे जावे, उन्हें नुकसान ही करना। खुराक पूरी होनी चाहिए। अल्लाह का शुक्र है भी 70-75 किला जिम्मेदारा भी ना लगा, ते वच्छियां वास्ते 75 वच्छियां वास्ते असी एक बंदा ही रखा हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, रजा इब्राहिम एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। और आज हमारे साथ एक ऐसे फार्मर मौजूद है जो फर्स्ट टाइम फार्मिंग कर रहे हैं, और सिर्फ तूड़ी और बंडे पार। तूड़ी और बंडे पर आप फार्मिंग कैसे कर सकते हैं, शहर में रहकर किसी भी सोसाइटी में रहकर फार्मिंग करनी है तो सिर्फ और तूड़ी और बंडे पर कर सकते हैं। सैलरी अगर आपके पास नहीं भी है तो फिर भी आप फार्मिंग कर सकते हैं। भाई से मुकम्मल डिटेल लेते हैं, इनके पास कितने बछड़े हैं, फार्म पर खर्चा कितना आया और इनको आने वाली मुश्किलात क्या थी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। प्यारे भाई की हाल चाल है? ठीक ठाक शुक्र। सब तो पहले मेरे वेखन वाले अपना नाम दसो, ये दसो कि तुहाडा फार्म केड़ी जगह ते आ। मेरा नाम मोहम्मद इमरान है, फार्म है चाकू पाणा। अच्छा जी, प्यारे भाई बछड़ा फार्मिंग दे विच आउण तो पहले की काम करदे रहे जे, ते इस टाइम केड़ा केड़ा कर रहे जे? पहले असी सब्जी काश्त कर रहे हैं, जिम्मेदारा कर रहे सी। अच्छा जी, फिर साडा ज़हन बनया भी थोड़ा जिहा जिहड़ा ना नाल लोकां कोल सुणियां सुणाईयां गल्लां ते असी फिर फार्म शुरू कीता। अच्छा जी, असी फिर इत्थों पाक पतन जिहड़ा 24 वच्छे रखे सी शहर। अच्छा, शहर दे विच? शहर दे विच असी किहा भी जिहड़ा ना इहनां दा तजर्बा करिए भी की सूरत हाल की नहीं। अच्छा जी, फिर असी तकरीबन उहनां नाल टोटली खर्चा लिख दे रहे। अच्छा, खर्चा टोटल लिख लुख ते तकरीबन असी जिहड़ा ना वेखा भी सानू की बचत आउंदी है, ਸਾਨੂੰ 5 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਬਚ ਗਿਆ ਸੀ। 24 ਵੱਛਿਆਂ ਮਗਰੋਂ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਜਦੋਂ? ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਦੁਬਾਰੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਜ਼ਮੀਨ ਸੀ ਉਪਾਣੇ ਚ। ਅੱਛਾ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜਾਨਵਰ 200 ਦਾ ਫਾਰਮ ਬਣਾਈਏ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਫਾਰਮ ਬਣਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਤੇ ਹੁਣ ਤਕਰੀਬਨ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ 75 ਵੱਛੇ ਅਸੀਂ ਲਿਆਂਦੇ ਨੇ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਅੱਛਾ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰਾ ਕਿੰਨੇ ਕਿੱਲਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰਾ ਕਰਦੇ? ਜ਼ਿਮੀਦਾਰਾ ਹੈ 70 ਕਿੱਲੇ ਦਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ। 70 ਕਿੱਲਿਆਂ ਦਾ? ਹਾਂਜੀ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਵੱਛੇ ਖਰੀਦਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਮੰਡੀ ਤੋਂ ਵੱਛੇ ਖਰੀਦ ਕੇ ਲਿਆਏ ਜੇ, ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਨਾਲ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਵੱਛਾ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦਾ ਆਇਆ ਤੇ ਇਹਦਾ ਵਜ਼ਨ ਕਿੰਨਾ ਸੀ? ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਤਕਰੀਬਨ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਗੱਡੀ ਲਿਆਂਦੀ ਸੀ 75,000 ਦੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਉਹ ਸਾਡਾ ਵਜ਼ਨ ਆਇਆ ਸੀ 191 ਕਿਲੋ। ਦੂਸਰੀ ਅਸੀਂ ਗੱਡੀ ਲਿਆਂਦੀ 72,300 ਵਿੱਚ ਪਈ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਉਹ ਸਾਡਾ ਵਜ਼ਨ ਆਇਆ ਤਕਰੀਬਨ 177 ਕਿਲੋ ਜ਼ਿੰਦਾ ਦਾ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਤੇ ਤੀਸਰੀ ਅਸੀਂ ਗੱਡੀ ਲਿਆਂਦੀ 65,000-66,000 ਵਿੱਚ ਪਈ। ਤਜਰਬਾ ਵਧਦਾ ਰਿਹਾ। ਵਜ਼ਨ ਇਹਦਾ ਵੀ ਤਕਰੀਬਨ 175 ਕਿਲੋ ਆਇਆ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਮਾਰਕੀਟ ਚ ਸਹੀ ਅਸੀਂ ਬੋਂ ਬੂੰ ਤੇ ਲੈ ਤਸੱਲੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਅੱਛਾ, ਜਦੋਂ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਛੇ ਖਰੀਦਣ ਗਏ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਨਵੇਂ ਬੰਦੇ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਵਪਾਰੀ ਛਪਾਰੀ ਲੈ ਗਿਆ? ਅਸੀਂ ਵਪਾਰੀ ਲੈ ਗਿਆ ਸੀ ਇੱਥੇ ਕੰਡੇ ਤੇ, ਕਰਮਾਲ ਚੌਂਕ ਤੇ, ਕੰਡਾ ਸਟਾਪ। ਇੱਕ ਕੰਡੇ ਕਰਮਾਲ ਚੌਂਕ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਕੰਡੇ ਸਟਾਪ ਦਾ। ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਅੱਗੇ ਹੀ ਫਾਰਮਾਂ ਦਾ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੱਛੇ ਖਰੀਦ ਦਿੰਦੇ, ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਉਹ। ਫਿਰ ਤਕਰੀਬਨ ਜਿਹੜੀ ਰੇਂਜ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੋ ਉਸ ਰੇਂਜ 'ਚ ਮਾਲ ਲੈ ਤੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ, ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਖੜੇ ਜੇ, ਇੱਥੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਫਾਰਮ ਹੈ ਨੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ? ਇੱਥੇ ਤਕਰੀਬਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੇ ਤੇ 2 ਫਾਰਮ 3 ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਉਹ ਛੋਟੇ ਵੀ 7-8 ਘਰ ਦੇ ਹੈਗੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ 10-15 ਫਾਰਮ ਇਸ ਏਰੀਏ ਵਿੱਚ ਵੀ ਛੋਟੇ ਮੋਟੇ ਪਾ ਤੇ ਇਹਦੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਖਰੀਦਦੇ ਜੇ, ਕੁਛ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕੰਡੇ ਦੇ ਵਜ਼ਨ ਕਰਕੇ ਖਰੀਦਦੇ ਨੇ, ਕੁਛ ਮੁੱਟੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਖਰੀਦਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਖਰੀਦਦੇ? ਅਸੀਂ ਇਕੱਲਾ ਜਾਨਵਰ ਖਰੀਦੀਦਾ ਹੈ ਤਕਰੀਬਨ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ, ਉਹ ਨਾ ਆਧਾ ਰੇਟ ਮੰਗਿਆ ਸੀ, ਆਧਾ ਮੁੱਲ ਆਇਆ, ਅਗਾਂਹ ਟੁਰ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਉਹ ਵਪਾਰੀਆਂ ਕੋਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਵੀ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਜਾਨਵਰ ਦਾ ਮੁੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ 80,000 ਤੇ ਅਸੀਂ ਲਾਈਏ 60, ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਖਰੀਦਦੇ। ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮੰਗਦੇ ਵੀ 60 ਦਾ ਦੇਣਾ ਤੇ 62 ਮੰਗ ਲਿਆ, ਬਾਜ਼ਾਰ 2,000 ਦਾ ਫਰਕ ਰੱਖਦੇ। ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਓਲਾ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਕਰੀਬਨ ਅਸੀਂ ਆਪ ਖਰੀਦੀਏ ਤੇ ਸਾਨੂੰ
रेट मंगदे ही ओना कोई ना क्वालिटी चेक कर लें बंदे कुछ लोग कहते मंडी दे विच फराड हो जाता है मुल्तान हर हफ्ते जांदे सी एक गड्डी ले आंदे सी 24-25 बच्चे मुल्तान दे विचो किन्ना कमाल मिल जांदा अगर जांदा होया मुल्तान दे विचो काफी मिल जांदा यानी कि वड्डी मंडी अगर ज्यादा माल लैणा मंडी एक दिन भी ले आईए ते भावे असी 75 ले आ सकदे सी लेकिन उनकी वजह यह सी भी असी सुकून नाल आदा गड्डी सोहनी सोहनी कीती ते आदा टोरिया है दूजे हफ्ते फिर थोड़ा जिहा खर्चा ही है थोड़ा जिहा इजाफी जान आण दा लेकिन माल आदि मन पसंद दा ले लैंदा बिलकुल जगह बनी हुई है एक बंदा साडा जा भाई मेरा बैठ जांदा उत्थे फिर असीं बाहरों माल खरीदना हट ते जानवर उत्थे मौके ते लियावणा उत्थे मौके ते उत्थे उन्हां नूं पैसे देणे ते आदा नाल जानवर बन लैणा जिवें आपणे फार्म हैगा पेट साफ कर दिता ओदो अगे पिछली खुराक उथे रह गई इथे अपनी नवी खुराक दे ये शामिल हो जांदे क्या बात है इस टाइम जेड़ा फार्म है तुहाडा ए फार्म इहदे विच टोटल किन्ने बच्चे आ सकदे ने तकरीबन हले अद्धी साइड हैगी है 100 आ गई है 100 असी होर पा सकने हैं यानी के 200 जानवर दा फार्म ए जेड़ा फार्म दी जगह है ए किन्नी जिथे 200 बच्चा आ सकदा है ए फार्म दी है तकरीबन 200 बच्चे दी 2.5 कनाला बन जासन 2.5 कनाला दे विच जे असी 4-4.5 कनाला वालियां ने ज्यादा बैन उठन दी जगह नाल बन गए सही हो गया माशाल्लाह इस टाइम तुहाडे कोल 75 बच्चे ते मतलब के तुसीं 200 बच्चा फार्म च पा सकदे जे हां जी माशाल्लाह इंदा कोई कंसेक्शन दा भी कोई हिसाब लाया जे के आइडियल तुहाडे ते इंदा किन्ना खर्चा आ गया तकरीबन शेड ते शेड बनावन ते आहो ਉਹ ਤਾਂ ਤਕਰੀਬਨ ਆਦੀ ਰੇਂਜ ਨਾਲ ਹੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਹਰ ਕੋਈ ਸਸਤਾ ਵੀ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ ਕੋਈ ਆਦਾ ਮਹਿੰਗਾ ਵੀ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਮਕਾਨ ਮਕੂਨ ਵਿੱਚ ਪਾਏ ਤੇ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਡਾ 80-85 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਲੱਗ ਗਿਆ ਮਤਲਬ ਕਿ 4 ਕਨਾਲਾਂ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ 4 ਦੀਵਾਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨਾਲ 200 ਬੱਚੇ ਦਾ ਫਾਰਮ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਅਲੱਗਾ ਕਮਰੇ ਸ਼ਮਰੇ ਪਾਏ ਬੜਾ ਬਣਾਇਆ ਨਾਲ ਫਿਰ ਇਵੇਂ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ 85 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹਾਂਜੀ 200 ਬੱਚੇ ਦਾ ਫਾਰਮ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਨੀਰਾ ਫਾਰਮ ਬਣਾਵੇ ਨਾ 3 ਕਨਾਲਾਂ ਤਕਰੀਬਨ ਉਹਦਾ 40-50 ਲੱਖ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕੰਮ ਉਹਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਨੀਰਾ 200 ਜਾਨਵਰ ਦਾ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਵੇ ਨਾ तूड़ी पा रहे पता नहीं की पाई जा रहे जानवर किस चीज से पाल दे पै जे असी तकरीबन ना तूड़ी ते हल ते पाल रहे हैं। अच्छा जी। ते वंडा सैलज बनया भी है 12 किल्यां दा। वो तकरीबन असी 20 दिनां बाद खोलांगे 19 देर असी पावांगे तूड़ी ते वंडा ही सिर्फ तूड़ी ते वंडा ही उस तो बाद जिहड़ा है तूड़ी असी नॉर्मल कर देने ते नाल सैलज ते नाल वंडा सही हो गया माशाल्लाह नवें फार्मर हो तुहानू इस शेड विच या जानवर खरीदण विच या तुहानू नवें होण विच किहड़ी परेशानी आई है ओ मेरे वेखण वाले दसो कि जिहड़ा अगला को बंदा नवा काम शुरू करे उस परेशानी तो बच सके परेशानी आंदी नहीं जी तकरीबन बंदा खरीदण लगे जिवें हुण असीं व्यापारियां नाल लै गए हां जी ते ओ भाई इन ओ नाल जांदे ने ते तकरीबन ओ आदि हिसाब नाल बंदा खरीदा
डेली का तजर्बा होंगे मक्की काश्त की मुल लई काश्त की 12 एकड़ तकरीबन अगर आइडिया लाइए बाजार विचों सैलेज लैके पाउना ते आपदा तैयार करना किन्ने के रेट दा फर्क पैंदा है? रेट दा फर्क नहीं पैंदा, हुण मक्कियां मंदियां ने ते रेट तो भी होना सी भी जिहड़ा आधा खर्चा सारा लिख रहे हैं गया तकरीबन फार्म दा टोटल जिहड़ी असीं चीज अंदर आ जावे उह असीं खर्चा लिख देवीदा ते हुण 12 एकड़ दा बनाया है, जे 12 एकड़ साइड तो भी चैक करी दी भी हुण किला लख रुपया दे रहे हैं ते उह जी असीं आधा भी आइडिया ला लवीदा भी जिहड़ा जिम्मेदार अलहदा रह गया फार्म दा खर्चा अलहदा रह गया। क्या बात है। अच्छा पैर भाई एक होर बड़ा जबरदस्त जिहा सवाल है, ये दसो कि कुछ लोगों ने बच्छे बन्ने हुंदे आ, तुसीं ये बच्छे खुले क्यों छड्डे ने, खुले छड्डन दी की वजह है? बन ते नहीं हुंदा, ये जानवर आ खुशहाल रहिंदा ही खुल्यां ते है। अच्छा, आदी मर्जी नाल टुरदा फिरदा, आदी मर्जी नाल धुप बवे छावें बवे आदि, एक खुले दाल ही मजा है, बन्ने हुए जानवर नहीं बदता। जिमें कि सर्दी का मौसम है, तुम सिर्फ एक शेड बनाया है, उन्होंने अगर कोई तरपाला नहीं लाइया? नहीं, इन्हों सर्दी की परेशानी नहीं आती, गर्मी की आती है, सर्दी तो हम वंडा खाते हैं, ज्यादा सर्दी भी हो कोशिश करते हैं बहार बवन की। अच्छा, आदि मर्जी ना जेड़ा कोई माड़ा होनू वेखो भी सर्दी लगती हो अंदर हो जाता। अच्छा जी, सही हो गया। तो इस टाइम जो तुम बच्चों शुरू ला दो, पहले महीने, दूसरे महीने, तीसरे महीने वंडा किन्ना पा दे? जे एक बच्चे का दस दो, एक बच्चे का पहले महीने 2 किलो, दूजे महीने 3 किलो, 3.5 किलो, जेड़ा तीसरा महीना आंदा 5 किलो की रेंज च पावना चाहिए। तो तूड़ी एक वंडे एक जानवर तकरीबन किन्नी की पा रहे? तकरीबन 4 किलो की एवरेज कहते ना, असि तो हम नवा बंदे हैं, नवा हिसाब है, 4 किलो एक डेली की तूड़ी खा जाए, यानी कि 2 किलो सुबह 2 किलो शाम। हाँ जी, सही हो गया। तो यह तुहानू सैलज जो नाल पाउंदे, सैलज ते सस्ते पैंदे ने कि सिर्फ तूड़ी वंडे ते? सैलज ते कहंदे ने भी जिहड़ा ग्रोथ भी ज्यादा करदे ने, ज्यादा फायदा सैलज दा ही हैगा। सैलज दा ज्यादा फायदा है? ज्यादा फायदा। सही हो गया। ते अच्छा ये दसो कि कुछ लोग ने वो तूड़ी पा के वंडा जिहड़ा पानी च भें के उन्हू बिल्कुल पतला करके उत्ते पाउंदे, तुसी किस तरह पाउंदे? असी सुक्का वंडा पाने आ, तकरीबन कहंदे ने भी जदों फुल गर्मी होवे ना उदो थोड़ा जिहा बेत पा दिओ, लेकिन सर्दी आई तो सुक्का ही पावना चाहिए, जे बेत पा दईए तो पानी नहीं पींदे, पानी नहीं पींदे तो ग्रोथ नहीं करदे। सही हो गया। सुक्की तूड़ी खावणगे, जिन्ना ज्यादा पानी पीवणगे उन्ना फायदा है। क्या बात है। ते पानी दी की रूटीन है, पानी तुसी इन्हां नूं किस तरह देंदे हो, हौदियां बनाईयां ने, की निजाम है? पानी दी हौदियां बनाईयां, आदी मर्जी नाल ही पी लैंदे, जिस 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 मन पसंद उस हौदियां दे नेड़े हो जांदे। सही हो गया। हौदियां दी पानी दी सफाई या उन्हां दे विच कोई तुसी मिठा सोडा या कोई चीज पाउंदे ने? कला नमक पाने है, टैल असी लाई हुई है, सफाई करन दी जरूरत ही नहीं हैगी है, टैल लाओ चौथे पंजवें दिन साफ करो या पानी खोलो साफ। क्या बात है जी। ना छेबल बनेगा तो ना ओदियां दे वे टैल हैगी है मौजूद, उन्दा मसला ही नहीं आंदा। क्या बात है जी, माशाल्लाह। अच्छा ये तुसी बच्चियां दा काम शुरू कीता है, तानू अगे माल बेचने दी कोई परेशानी नहीं हुंदी? माल असी हुण तैयार करांगे, लेकिन जिहड़ा है ना अल्लाह चंगी करेगा। इस तों पहले जिहड़ा तुसी 24 बच्चियां दा ओ असी नाल ही साथ ही मसाए सी फार्म वाले, उन्हां दे दित्ता सी। अच्छा, पाकिस्तान जो बाहर गोश्त एक्सपोर्ट हुंदा है? हां जी। क्या बात है जी। ते तकरीबन इस टाइम आईडिया ने रेट की चल रहा जिहड़ा गोशत दा रेट है? इस टाइम गोशत दा रेट 940-50 रुपये, 60 रुपये, इत्थे फैक्ट्रियां आपू आप कोई 10 रुपये थले दे देंदी रेट, कोई 10 रुपये उत्ते दे देंदी, मतलब 950-40 रुपये, 60 रुपये। मतलब के वेचन दी टेंशन कोई नहीं दी के तुसी नहीं, माल तैयार करो, वेचन दा अल्लाह बेहतर करदा है। तैयार होना चाहिए, माल दी संभाई चंगी होनी चाहिए, खुराक पूरी होवे, परेशानी कोई। इस काम दे विच नुकसान होने की सब तो वड्डी वजह केड़ी हुंदी है? जिस जिंदगी होवे ना साह लम्मे होवन तो नुकसान नहीं होंदा। हुण इंसान हैगा आखिर, साह जानवर दे साह लम्मे ने तो कोई रोला ही नहीं, नुकसान नहीं होंदा। सही हो गया। खुराक तो उन्दे नुकसान इस तरीके होंदा वी जिहड़ा बंदा वंडा पावे ना तूड़ी सट्टी जा, ते वो जिहड़ा 3 महीने तैयार होना
ਉਹ ਲੈ ਛੇ ਜਾਵੇ ਉਹਨੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੀ ਕਰਨਾ ਉਹਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੀ ਹੋਣਾ ਹੈ ਖੁਰਾਕ ਪੂਰੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕੀ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦਿਓਗੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਫਲਾਗ ਇਸ ਪਹਿਲੇ ਕੱਢ ਚੁੱਕੇ 24 ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਹੁਣ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤਕਰੀਬਨ 75 ਬੱਚੇ ਨੇ ਵੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕੀ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦਿਓਗੇ ਕੰਮ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਹੈ ਕੰਮ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਹੈਗਾ ਜੀ ਬੜਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਹੈਗਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਰੋਜ਼ੀ ਦਿੰਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰ ਲਓ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋ ਤੇ ਰੋਜ਼ੀ ਲੱਭਦੀ ਲੱਭਦੀ ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਰੱਖੇ ਜੇ 75 ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਰੱਖਾ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜਾ 75 ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਘਰ ਛੱਡਦਾ ਕੰਮ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਫਾਈ ਘਰ ਛੱਡੇ ਵੰਡਾ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਲਾਉਂਦਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੀ ਦਿਹਾੜੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ 24 ਘੰਟੇ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਹੈਗਾ ਵੀ ਜੀ ਸਾਰਾ ਚੱਕਰ ਲਾਇਆ ਵੈਸੇ ਕੰਮ ਕਰੇ ਤੇ 2 ਘੰਟੇ ਸਫਾਈ ਤੇ ਲਾਏ ਫਿਰ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ ਫਿਰ ਇੱਕ ਮੱਝ ਰੱਖੀਏ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਪੱਠੇ ਬਣਾ ਲੈ ਮਤਲਬ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ 2 ਘੰਟੇ ਸਵੇਰ 2 ਘੰਟੇ ਸ਼ਾਮ ਵਾਧੂ ਹਾਂਜੀ ਵਾਧੂ ਹੈਗਾ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ ਜਿੱਦਾਂ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਕੈਸੀ ਲੱਗੀ ਆਪਕਾ ਮਾਜ ਵੀਡੀਓ ਅਗਰ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਲਾਈਕ ਕਮੈਂਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਦੇ ਫਿਰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਨਈ ਵੀਡੀਓ ਮੈਂ ਤਬ ਤੱਕ ਲਈ ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼।